हेलो गाइड, आप कैसे हैं। मैं आशा करता हूं कि आप बिल्कुल अच्छे से होंगे। मार्क कोर होम्योपैथ में एक ऐसी अद्भुत व चमत्कारिक दवा है जो स्त्रियों के अपेक्षा मर्द में अधिक फायदा करती है। कुछ कुछ मेडिसिन होम्योपैथ में है कि स्त्रियों को कम फायदा करता है और पुरुषों को अधिक। तो इन सभी बिंदुओं पर मार्क कोर के बारे में विस्तृत जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं दूंगा कि किन किन रोगों में यह दवा अत्यधिक मात्रा में कार्य करती है। दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि वीडियो अंत तक देखें, क्योंकि आधे अधूरा ज्ञान उचित नहीं होता है। यह दवा के बारे में अच्छी तरह से गहन जानकारी रखना अति अनिवार्य है। दोस्तों, मार्क कोर यह जो दवा है खासकर पुरुषों की बीमारियों में अत्यधिक मात्रा में यह कार्य करती है। यह सलैस्मिक झिल्लियों पर अपनी क्रिया प्रकट अत्यधिक करती है। मार्क सोल की अपेक्षा रोग के लक्षण बहुत जल्द बढ़ा देती है। मार्क कोर होम्योपैथ जो मेडिसिन है यह खासकर 6x और 200 नंबर 1m 10m और cm पावर में उपलब्ध रहती है। इसके पोटेंसी के बारे में मैं अंत में कैसे खाया जाता है और कौन कौन से खाद्य पदार्थ आपको वर्जित रखना होगा, इसकी जानकारी मैं अवश्य दूंगा। वीडियो के अंत तक बने रहें और इसके सारे लक्षण के बारे में समझें कि किन किन लक्षणों में कौन कौन से बीमारियों में यह अत्यधिक मात्रा में यह कार्य करती है। यदि अच्छी तरह से समझ में आ जाने पर मात्र एक दवा से अनेकों बीमारियों में आपको फायदा होगी, खासकर पुरुषों को। क्योंकि स्त्रियों की जो अंग होता है कोमल होता है और पुरुषों का अंग थोड़ा स्त्रियों के अपेक्षा स्ट्रॉन्ग रहता है, इसलिए यह अत्यधिक मात्रा में मार्क कोर पुरुषों को अत्यधिक फायदा करता है। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं आगे बताता हूँ कि कौन कौन से लक्षणों में यह मार्क कोर मेडिसिन चलाया जा सकता है।
खासकर जो गर्मी की बीमारी है, गर्मी के दिनों में घाव निकलता है, फोड़ा फुंसी, चर्म पर अनेकों प्रकार के उद्भेद व घाव निकलते हैं, जिसे अल्सर कहते हैं। इसमें मर्क कोर मेडिसिन बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। इसमें अत्यधिक मात्रा में यह कार्य करती है। जो गर्मियों के दिन में फोड़े फुंसी आती है, इसमें सर्वप्रथम मर्क कोर देना अति आवश्यक समझें। इसके साथ ही ब्राइट्स डिजीज, रक्तमाशय, खूनी पेचिश दो तरह के होता है दोस्तों। एक लाल जो खून मिला रक्त के साथ आता है, और दूसरा लाल सूल आता है। पहला लाल सूल और दूसरा उजला सूल। उजला सूल में उजला जो पेचिश होता है, उसमें मर्क सोल देने का कोशिश करें, और रक्त के साथ, ब्लड के साथ यदि पेचिश आ रहा है, लाल सूल जिसे कहते हैं, उसे मर्क कोर यहाँ पर याद रखना बहुत ज़रूरी है। कभी कभी ऐसा लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि चाहे किसी भी तरह का पेचिश पड़े तो देना है मर्क कोर, और दे देते हैं मर्क सोल, जिसके दुष्परिणाम पेशेंट का शिकायत बराबर अक्सर देखने को मिलता है। ऐसे किसी भी चिकित्सक को यहाँ पर ध्यान देना अति अनिवार्य है। और खासकर जो घरेलू अभिभावक हैं, उनको भी यहाँ ध्यान देने की ज़रूरत है कि रक्त के द्वारा रक्त मिला हुआ मल, जो पेचिश कहते हैं, यदि आ रहा हो, वहाँ पर मर्क कोर दें, और उजला सूल यदि पड़ रहा है तो मर्क सोल दें। 30 नंबर, 200 नंबर, 1M, 10M, CM पावर रोग के अनुसार पोटेंसी का निर्धारण ही करना जरूरी है। कि यदि अत्यधिक मात्रा में सूल पड़ रहा है, वहाँ जर्मन कंपनी की यदि मर्क कोर 200 नंबर का दे दिया जाए तो 3 से 4 खुराक ही काफ़ी होता है दोस्तों। अक्सर देखा जाता है कि मर्क कोर मेडिसिन न खाकर कुछ एलोपैथ का दवा खा लेते हैं, और चिकित्सक को दवा पर दवा चेंज करते चल जाता है, और उसे सुधार नहीं हो पाता है। वैसी दशा में दोस्तों वहाँ सचेत व सजग होने की आवश्यकता है। यदि इस वीडियो को आप अंत तक देखेंगे तो इससे आपको जग जाहिर हो जाएगी कि मर्क कोर सही में अद्भुत व चमत्कारिक मेडिसिन है या नहीं है। दोस्तों, मर्क कोर लाल पेचिश पड़ता है, वहाँ पर मर्क कोर
दें। यदि छोटे छोटे बच्चों को यदि हो रहा है तो 30 नंबर का दवा सलेक्शन करें, सुबह शाम 4 बूंद दें, जिससे कि जल्द से जल्द 3 से 4 खुराक में ही रोग से निजात मिल सके और जल्द रोगी जो है स्वस्थ व तंदुरुस्त जीवन बिता सके। जितना ही जल्द ठीक होगा उतना ही उसका सेहत पर कम असर पड़ेगा, न तो अत्यधिक मात्रा में पेचिश पड़ने के कारण बहुत कमजोरी, जो वीकनेस कहते हैं, वीकनेस आना, आँखों से धुंधलापन दिखाई देना, चक्कर आना, इन सारे लक्षण प्रकट होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन यदि मर्क कोड दवा लाल पेचिश में यदि दिया जाए तो यह रामबाण औषधि की तरह 3 से 4 खुराक मेडिसिन देने से यह काफ़ी मात्रा में सुधार व बिल्कुल सही उपचार सिद्ध होगी। खासकर गर्मी के मौसम में बहुत से मरीजों को हर हमेशा दस्त की शिकायत बना रहता है। वैसी स्थिति में आंतों से संबंधित रखने वाली कोई बीमारी हो तथा मई के महीने से लेकर नवंबर के महीने तक की कोई भी बीमारी हो, जैसे पखाना जाने समय पेट में जोड़ का सूल का दर्द होता हो, बेग बना रहना, एक बार लैट्रिन गया दोबारा फिर जाएगा हाथ धोने के बाद, फिर तिबारा फिर चौबारा, इस तरह से इतना सारे यानी घंटा में 8 से 10 बार हो जाता है। तो वैसी स्थिति में लगातार कंटिन्यू जो है उसे वीकनेस आना स्वाभाविक बात है। अत्यधिक मात्रा में वीकनेस होने पर इलेक्ट्रो पाउडर का भी इस्तेमाल करना अति आवश्यक है। इलेक्ट्रो पाउडर जो एलोपैथ में आता है, वहाँ पर वीकनेस अधिक रहने पर उसे 1 या 2 डोज दे देने से वह वीकनेस जो है नहीं रहेगी। मई से लेकर नवंबर तक जो दिन होता है यह बहुत गढ़वन टाइप का दिन होता है दोस्तों। हर हमेशा पेट से रिलेटेड सारे बीमारी, कभी पेट में गैस बन जाना, कब्ज बनना, इस तरह की बार बार दस्त होना, इस तरह के टेंडेंसी बना हुआ रहता है। तो वहाँ पर पेचिश में पेट में ममोड़ हो, बेग बना रहे, साथ में दर्द करे, खोंचा मारे, तो वहाँ पर मर्क कोड देना अति अनिवार्य है दोस्तों। कभी कभी लैट्रिन जाने पर हमेशा कूथन का बेग बना हुआ रहता है। वैसी दशा में बिल्कुल रोगी बिल्कुल परेशानी में जूझा हुआ रहता है और उसे लगता है कि कौन सा दवा मेडिसिन खाएं ताकि जल्द से जल्द हमें निजात मिल सके। तो इसीलिए आपसे आग्रह है कि हर दवा को छोड़कर मर्क कोड मेडिसिन लाल पेचिश में इस तरह के टेंडेंसी रहे, लक्षण दिखाई पड़े तो वहाँ पर मर्क कोड अवश्य दें।
मूत्र नली में कूथन का वेग और जलन, पेशाब करते समय जलन व दर्द हो, पेशाब गर्म और परिमाण में थोड़ा बहुत तकलीफ के साथ बूंद बूंद पेशाब निकलना, पेशाब में खून का अंश आना, साथ ही धाध की जो बीमारी है, हरे रंग का स्राव, बहुत जलन और कूथन हो, वैसी परिस्थिति में मर्ककोर मेडिसिन बहुत ही अच्छे दवा सिद्ध होगी। रक्तमाशय में खूनी पेचिश का नाम सुनते ही सबसे पहले इसी दवा की ओर ध्यान देना चाहिए। वास्तव में इस बीमारी की मर्क्यूरियस, जो मर्ककोर कह रहे हैं, एक बहुत ही लाभप्रद औषधि है दोस्तों। आमाशय में खून की मात्रा और कूथन, सूल या पेट में मरोड़ होना जितनी ही अधिक रहेगी, इससे उतना ही ज़्यादा फायदा होगा। मल में खून मिला, केवल खून ही खून, कभी आंवसुदा रंग या तो पीला या हरा, बहुत बदबूदार परिमाण में, बहुत थोड़ा 1-2 चम्मच होता है। पखाना बार बार और जल्दी जल्दी होना, पेट में जोड़ का दर्द होना, जो दस्त के पहले, दस्त के समय और दस्त हो जाने के बाद भी रहता है। दस्त का वेग, कूथन और पेट का दर्द प्रायः सभी समय रहता है। पेट फूलना, पेट में दर्द होना, नाड़ी की स्थिति कमज़ोर होते जाना, साथ में हरारत होना, जो हरासमेंट कहते हैं, इस तरह के टेंडेंसी बना हुआ रहता है। तो मतलब इन सभी अवस्था में इन सारे लक्षण यदि दिखाई पड़े तो खासकर मर्ककोर मेडिसिन अवश्य देना जरूरी होगा, जिससे कि मरीज बिल्कुल जल्द से जल्द स्वस्थ व निरोग हो जाएगी। इसके साथ ही पखाना साफ न होना, जिससे कब्ज बना हुआ रहता है। कब्ज की स्थिति में कभी कभी ऐसा मालूम पड़ता है कि मल कभी कड़ा होना या मल सूख जाना, 2-3 दिन तक लैट्रिन फ्रेश नहीं हो पाता है या पखाना होता ही नहीं है। वैसी स्थिति में दोस्तों यहाँ पर नक्सभोम 200 नंबर सुबह शाम यदि दे दिया जाए तो निश्चित तौर पर 3 से 4 खुराक में ही बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इस दवा में खासकर होम्योपैथ मेडिसिन में किसी भी प्रकार की कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। निश्चिंत होकर पेशेंट को दें, न रिएक्शन होगा, न साइड इफेक्ट होगा। तो दोस्तों कम से कम खर्च में यदि पेशेंट ठीक हो जाए तो आपका जो बजट है वह बजट जो है बिल्कुल बच जाएगी, अन्यथा तीर के तार हो जाएगा। मतलब कुछ कुछ ऐसे चिकित्सक भी मिल जाएंगे जो कमजोरी की दशा में
मरीज को देखने के बाद पानी तक चढ़ाना अनिवार्य समझते हैं, लेकिन अत्यधिक वीकनेस हो वहाँ पर इलेक्ट्रो पाउडर का भी इस्तेमाल करें। और कब्ज की स्थिति है, बना हुआ है, पेट साफ नहीं होना, मल साफ नहीं होना, पेट में वायु हमेशा बना रहना, भूख नहीं लगना, खाने की इच्छा जो है मरा हुआ रहता है, खाने की इच्छा भी नहीं करता है, वैसी दशा में दोस्तों नक्सभौम 200 नंबर सुबह शाम कम से कम 8 से 10 दिन कंटिन्यू चला दें। यदि ज़रूरत पड़े तो पुराने मरीज जो हैं, जो कब्ज के शिकार हैं, उन्हें कम से कम 6 से 7 माह तक कंटिन्यू यदि दे दिया जाए तो वह पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही आँव में यदि मर्क कोर या नक्सभौम से यदि फायदा न पहुँचे, कभी कभी देखने को मिलता है किसी को सेट नहीं करता है, वैसी दशा में दोस्तों खून मिला हुआ पेचिश यदि आता है और नक्सभौम या मर्क कोर देने के बावजूद भी यदि दवा सेट नहीं कर रहा हो, वहाँ घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। कैप्सिकम 200 नंबर का या छोटे बच्चे हैं तो 30 नंबर का मेडिसिन चरचर बूंद सुबह शाम, या अत्यधिक ज़्यादा तकलीफ है तो 3 बार भी आप दे सकते हैं। 2 से 3 डोज में ही वह बिल्कुल कैप्सिकम मेडिसिन से बिल्कुल निजात मिल जाएगी। लेकिन शुरुआत अवस्था में सर्वप्रथम नक्सभौम और मर्क कोर ही देना अच्छा समझें। कभी कभी सुजाक पुरुषों को होता है, हरा या पीप जैसा पेशाब के पहले, पेशाब के समय उसके बहुत जलन व दर्द होता है और उसका पेनिस जो है सुजाक में दोस्तों सूजन आ जाती है। इसका भी मुख्य कारण है कि गलत संसर्ग के कारण सुजाक पुरुषों में होता है, तो वह पेनिस जो है इतना सूज जाता है कि वह काफ़ी मोटा हो जाता है। वैसी दशा में कभी कभी पक भी जाता है दोस्तों। तो उस तरह की जो टेंडेंसी बना हुआ है, तो खासकर मर्क कोर मेडिसिन बहुत ही श्रेष्ठतम दवा होगी दोस्तों। सुबह शाम मर्क कोर यदि दे दिया जाए, 10 से 15 दिन कंटिन्यू देने पर वह बड़ा से बड़ा खर्च को वह खुद बचत कर सकता है। दोस्तों सुजाक जो है खासकर गलत संबंध के कारण ही होता है, लेकिन कुछ उम्र है ऐसा कि लोग भटक जाते हैं, समझ में नहीं आता कौन खराब है और कौन बुरा है। लेकिन वाइड स्प्रेड अमेरिका के एक सुप्रसिद्ध डॉक्टर थे, खासकर
वैज्ञानिक थे, साइंटिस्ट, जो वो अपने साइंटिस्ट कार्यकाल में ही इन बातों को रखे थे कि उनका कथन था कि मस्टरबेशन इज ए वेरी वाइड स्प्रेड इंडलग इन 99% मेल एंड फीमेल। मतलब है कि किसी न किसी रूप में 99% वाइड स्प्रेड जो वैज्ञानिक थे वो अपने शोध काल में ही वो अपना वर्णन किए थे। दोस्तों, गलत संसर्ग से हमेशा बचें, क्योंकि जो भी दोस्तों हमें बीमारी होती है या तो गलत खान पान के चलते होता है या गलत कार्य करने के चलते होता है। कहीं बीमारी बाहर से नहीं टपकता, इन्फेक्शन जैसे होता है। इन्फेक्शन कहाँ से होता है? आसपास के अगल बगल से जो गंदगी है या शरीर में गंदगी है उस पर नज़र नहीं रखते हैं, साफ सुथरा नहीं रखते हैं, और इसी के कारण दोस्तों उस समय समझ में नहीं आता है, और जब रोग के दायरे में जब पहुंच जाता है तो अच्छा सा खर्च का सामना करना पड़ता है। तो मैं यही रिकमेंड करता हूं कि अच्छे संसर्ग में रहें, अच्छे परिवेश में रहें, अच्छा खान पान खाएं, सेहत पर ध्यान दें, ताकि आपका थोड़ा सा प्रयास जो है के चलते आपका सारा परिवार उसी ढंग से ढल जाते हैं। दोस्तों, आपका पीढ़ी दर पीढ़ी उसी रूप में ढलता है। यदि आप गलत कार्य करेंगे तो बाल बच्चे भी गलत कार्य करते हैं। इसलिए यहाँ पर सबक लेने की ज़रूरत है, लेकिन यह रोग के आनुपातिक इन सब बातों को मैं बताना अच्छा समझा, क्योंकि हर एक कदम आपका एक भविष्य तय करता है। तो गलत कार्य से सख्त दूरी बनाकर रखें, गलत संसर्ग में न रहें, स्वस्थ जीवन जिएं तो सबसे बेटर होगा। दोस्तों, कभी कभी सुजाक में पक जाने पर मवाद आता है दोस्तों। तो मवाद जो है आता है और साथ में इतना तकलीफ होता है कि पेशाब करने में भी उसको तकलीफ होता है। पेशाब करने में, सहवास करने में, मतलब कोई भी कार्य करेगा उसे अंग नहीं लगेगा, केवल सुजाक के बारे में ही वह सोचते रहेगा साथ में। तो इस तरह के क्रिटिकल टेंडेंसी में खासकर मर्क कोर जो टेनियम पावर है वह 10 दिन पर 2 बूंद खाली पेट लें, सुजाक पेशेंट में खासकर, और मर्क कोर वही दवा 200 नंबर का सुबह शाम प्रतिदिन लें। लेकिन जिस दिन 10वां दिन पड़ता है, 8वां दिन पड़ता है, तो वहाँ पर 200 नंबर का मेडिसिन आप न लें।
वहाँ 10M नंबर 1 खुराक से ही काम कर लें खाली पेट खाकर, जिससे कि रोग में अधिक से अधिक सुधार देखने को मिल सके। सुजाक के साथ जब प्रदाह कुछ घटकर स्राव गाढ़ा हरा होने लगे और उसके साथ जलन भी रहे, तब प्रायः मर्ककोर सीएम शक्ति सीएम पावर में वह 15 दिन पर 2 बूंद चला दें, जिससे कि अधिक सुधार देखने को मिल सके। सुजाक के साथ लिंगांग चर्म उलटने की बीमारी होने पर जो फीमोसिस और पाराफीमोसिस कहते हैं, इस बीमारी में मर्ककोर अत्यधिक कार्य करेगी। इसके साथ ही पेशाब खुलकर नहीं आ रहा हो, पेशाब में जलन, दर्द, हमेशा बेग बना रहना, साफ पेशाब नहीं उतरना, साथ में दर्द असहनीय होना, तो खासकर मर्ककोर मेडिसिन 10M पावर का 8 दिन पर लें और प्रतिदिन 200 नंबर का सुबह शाम सेवन करें, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही आँखों की बीमारी होता है, जैसे उपदंश रोगग्रस्त व्यक्तियों के आँख के उपतारा प्रदाह आइरिस जो कहते हैं, तथा एल्यूमिनियरिया रोग वालों की आँखों के भीतर पर्दे का प्रदाह जो धुंधलापन दिखाई देता है, वहाँ पर भी मर्ककोर अत्यधिक फायदा करती है। जिन्होंने बहुत अधिक पारा का सेवन किया हो, उनके उपतारा प्रदाह में आइराइटिस बीमारी में कैली हाइड्रो ज़्यादा फायदे करती है। वह 200 नंबर का दवा 4 दिन सुबह शाम खा लें। कॉर्निया में कभी कभी आँखों की जो कॉर्निया होती है उसमें घाव बन जाता है दोस्तों, वहाँ पर भी निस्संदेह मर्ककोर मेडिसिन देना अति आवश्यक समझें। 200 नंबर की मेडिसिन सुबह शाम हमेशा चलाते चल जाएं, वह 1 माह तक कंटिन्यू देना उसके लिए बेहद ज़रूरी होगा। उसके साथ ही कॉर्निया में जो घाव होती है, मर्ककोर अत्यधिक फायदा करती है। यहाँ पर कॉर्निया में घाव खासकर पल्सेटिला भी काम करती है, लेकिन कॉर्निया में जब जख्म हो जाए, आँखों से धुंधलापन दिखाई दे, स्पष्ट दिखाई न देना, आँखें गड़ना, आँखें लाल होना, वैसी दशा में असहनीय दर्द होना, तो ऐसी दशा में मर्ककोर और पल्सेटिला दोनों एक साथ चला सकते हैं ताकि जल्द सुधार किया जा सके। इसके साथ ही दोस्तों, आँखों में जब तकलीफ होता है तो रोशनी सहन नहीं कर सकता है, वह बिल्कुल अंधेरा ही रहना पसंद करता है। बेहद तकलीफ होता है, आँखों से पानी गिरता है, आँखों के चारों ओर की हड्डी में दर्द रहता है, आँख घोर लाल हो जाता है, जिसे कंजक्टिवाइटिस कहते हैं।
इसमें मर्क कोर तुरंत 100% कार्य करेगी। इसके इन रोगों के अलावे नाक की जो बीमारी है, जैसे नाक के भीतरी भेदक स्थि में घाव होकर छेद हो जाना और बेहद जलन व असहनीय दर्द होना, वहाँ पर भी नाकों में इस तरह का लक्षण दिखाई दे, वहाँ पर मर्क कोर 200 नंबर की दवा बिल्कुल चला दें और 10 से 15 दिन तक कंटिन्यू चलाना अति आवश्यक है। इसके अलावे गला की भी बीमारी में यह दवा श्रेष्ठतम कार्य करते हैं। जैसे किसी को देखते होंगे कि टॉन्सिल जो है फूल करके पूरा लटक जाता है, जिससे कि पानी निगलने में, भोजन करने में भारी तकलीफ होता है। वह व्यक्ति हंस नहीं सकता है। हंसने से क्या होता है कि सुरसुरी उत्पन्न होता है, खांसी बेजोड़ होगा। खांसते खांसते इतना बेदम हो जाएगा कि यदि पड़ा हुआ मरीज भी है तो वह तकिया छोड़कर बैठ जाएगा। खांसते खांसते उल्टी भी हो जाता है। दोस्तों, तो टॉन्सिल की जहाँ इंक्रियाज है, बढ़ गया है टॉन्सिलिटिस में, तो वहाँ पर मर्क कोर दें, बिल्कुल रूप में 100% सुधार हो जाएगी। सुबह